आप खुद छुंदो। गुजराती खाना बनाते हो? मैं गुजराती खाने में खाली एक करी बनाता हूँ जो मेरे औरत को पसंद है। वो मीठा कड़ी होता है ना, आप लोग समझ गए ना? हाँ। कड़ी होती है, मीठी कड़ी होती हाँ, है बड़ू, मीठी कड़ी। तो उसको जो बनाते वो एक बना सकता हूँ, बाकी कुछ नहीं। बाकी नानी मम्मी का, काकी का, पुराने लोगों के हाथ का जो लोट मले जो आखर है ना, हाँ। यानी इतना पिंडे आओ, इतना छोटे से होता है, और थेपला ऐसा होता है कि यहाँ से देखूं तो ऐसे हवा में ऐसे उसकी मुंडी भी दिख रही उधर, हाय इतना पतला होता है माँ। ना द थेपलास।